الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة محترم سامعین کرام بزرگان دین اور نوجوان ساتھیوں ہمارے بہت سے احباب بہت سارے بچے بہت سارے نوجوان اور بہت سارے بزرگ جو پچھلے ہفتے یا پچھلے سال تک ہمارے بیچ میں باقی تھے اللہ رب العالمین کی قضا و قدر اور اس کی مرضی کے مطابق اس دنیا سے رخصت ہو گئے یہ دو سال کا عرصہ جس کو ہم نے ہر قسم کے اتار چڑھاؤ کے ساتھ ساری دنیا میں دیکھا اللہ رب العالمین کی قدرت کا نظارہ اور اللہ رب العالمین کی قدرت کی مضبوطی اور اس کی طاقت کی مضبوطی کا مشاہدہ کیا اس کے باوجود اگر کوئی مسلمان اللہ رب العالمین کے قانون کو سمجھ کر کے اس کے دین اس کی توحید اس کے نبی کی رسالت صحابہ کرام کے اسوہ قرآن مجید کی تعلیمات اور سنت رسول کی جانب رجوع نہیں کرتا ہے تو ایسی صورت میں وہ مسلمان دنیا کا سب سے بدقسمت انسان ہے اللہ رب العالمین نے جہاں ہم کو یہ بتایا تھا کہ موت و زندگی کا مالک وہی اللہ رب العالمین ہے اس دو سال کے عرصے میں اس کی قدرت کاملہ اور مکمل طاقت کا مشاہدہ کرنے کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ ایک چلتا پھرتا بانکا نوجوان ایک کھیلتا کودتا چھوٹا موٹا معصوم بچہ یا ایک ایسا بزرگ جو سارے تجربات تقوی اور پرہیزگاری اور ہر قسم کی خوبیوں سے متصف تھا لیکن اللہ رب العالمین نے دیکھتے ہی دیکھتے ایک ایسے وائرس کے ذریعے جو وائرس نہ ہم کو نظر آتا ہے نہ ہم اس کو محسوس کر سکتے ہیں نہ اس سے بچنے کے امکانات موجود ہیں اس وائرس کے ذریعے اللہ رب العالمین نے ہم سے کتنوں کو جدا کر دیا اور ہماری آنکھیں اب تک بلک رہی ہیں ہم سسک رہے ہیں لیکن اگر اس بلکنے اور سسکنے کے نتیجے میں اللہ رب العالمین کی قدرت کے مشاہدے کے نتیجے میں ہم نے اللہ رب العالمین کے دین کی جانب رجوع کر لیا اللہ رب العالمین کے دین سے عبرت حاصل کر کے قرآن و سنت پر عمل پیرا ہو گئے ان وفیات کو ہم نے اللہ رب العالمین کی قدرت کاملہ کا ایک حصہ سمجھ لیا تو ایسی صورت میں جو گزر گئے وہ گزر گئے جو باقی ہیں ان کے بارے میں اچھی پالیسی دینی تربیت اسلامی تربیت قرآن و سنت کی پیروکاری قرآن و سنت کے مطابق زندگی کے ڈھالنے کے اسلوب کو سامنے رکھا جائے تو ایسی صورت میں ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ جو اللہ رب العالمین کی مقدر کردہ زندگی لے کر کے آیا تھا وہ گزر گیا لیکن جو لوگ باقی ہیں وہ آخرت کی تیاری کریں ہوتا یہ ہے کہ وفات سے دو تین روز تک ہم بلکتے ہیں سسکتے ہیں لوگ تعزیت کرتے ہیں اور اس کے بعد خود بیٹے
भतीजे पोते निवासे और सारे के सारे लोग उन वफायात को नजरअंदाज करके अपनी उसी पुरानी रविश पर वापस आ जाते हैं, जिस रविश पर तसाहुली सुस्ती दीन इस्लाम की तालीमात से दूरी के नतीजे में वो पहले बेराह रवि की जिंदगी गुजार रहे थे। एक मोमिन और मुसलमान की ये जिम्मेदारी है कि वो कुरान और सुन्नत की रोशनी में अपनी जिंदगी को ढाले। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसी वजह से इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीन आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वकूदुहन नास वल हिजारा, ए ईमान वालो अपनी आल औलाद को, अपने नफ्स को, अपने आप को उस जहन्नम की आग से बचाओ जिस जहन्नम का ईंधन इंसान होंगे। वहां लकड़ियां डाल करके आग को भड़काया नहीं जाएगा, बल्कि उस आग को भड़काने के लिए इंसानों को उसमें झोंका जाएगा। पत्थरों से वो आग लपटे मार करके ऊपर उठेगी। उस आग की गर्मी के बारे में उलमाए किराम ने लिखा है कि अगर उसकी एक चिंगारी इस दुनिया में बरस जाए, एक चिंगारी दुनिया पर फेंक दी जाए, तो दुनिया में हरियाली, खेती बाड़ी, दरख्त और इस अंदाज की कोई भी चीज कयामत तक नहीं पनप सकती, न उग सकती है। और आप सोचें कोई से चिंगारी के नतीजे में जब हरियाली बिल्कुल नेस्तो नाबूद हो जाएगी तो इंसान भी तबाह हो जाएगा, जानवर भी तबाह हो जाएंगे, इस दुनिया में रहने वाली मखलूक तबाह बर्बाद हो जाएगी। उस जहन्नम के ईंधन का तस्किरा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ करके हमको हुक्म दिया कि हम अपने आप को, अपनी आल औलाद को उस जहन्नम की लपटों से, उसकी शिद्दत रखने वाली आग से बचा लें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीन आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वकूदुहन नास वल हिजारा, ए लोगों सुन लो कि तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन की उस आग से अपने आप को, अपनी आल औलाद को बचाओ जिस आग का ईंधन खुद इंसान और पत्थर रखे गए हैं, उसमें लकड़ियां नहीं झोंकी जाएंगी। इस वजह से हमको आल औलाद की इस्लामी तरबियत पर खुसूसी तवज्जो देनी चाहिए। मौजूदा दौर का अलमिया, मौजूदा दौर के फितने, मौजूदा दौर में दुश्मनाने इस्लाम की जानिब से मुसलमानों पर आए दिन नए नए फितनों के जरिए, नए नए हथियारों के जरिए, नए नए न जाने कौन कौन सी तदबीरों और साजिशों के जरिए आज जो मुसलमानों पर आए दिन हमला होता है, हकीकत यह है कि हमने नई नस्लों को इस्लामी तरबियत में इस अंदाज से ढाला ही नहीं है कि हमारे बच्चे समझ सकें कि इन हालात में कैसे जिंदगी गुजारनी है। बाप मरता है, बेटे को सलाते जनाजा का तरीका पता नहीं होता, घर का कोई बुजुर्ग वफात पाता है, घर के अफराद उलमा को तलाश करते हैं कि वो आ करके हमारी रहनुमाई करें, हमारी रहनुमाई करके हमको बताएं कि किस अंदाज से इनके आखिरी रसूमात अदा करने हैं, तदफीन के अहकामात क्या हैं, और इसी तरीके से कफन कैसे पहनाया जाए, गुस्ल कैसे दिया जाए, नमाज जनाजा कैसे पढ़ी जाए। हमारी तरबियत का पहलू इतना ज़्यादा कमज़ोर है कि हम तसव्वुर नहीं कर सकते। मौजूदा दौर में माजी करीब से लेकर के ये 3-4 साल के फितनों को देख लिया जाए, मुसलमानों को जिस अंदाज से निशाना बनाया जाता है, मुसलमान उससे जूझ रहा है, लेकिन मुसलमान को ये नहीं पता कि माजी में हमारे असलाफ ने इससे बड़े बड़े फितनों का सामना कैसे किया था, वो लोग कैसे निबर्द आजमा होते थे, दुश्मनाने इस्लाम का सामना कैसे करते थे। हमको इस बात का अंदाजा नहीं है। हमारे बच्चे मस्जिदों को आबाद करना नहीं जानते, लेकिन रात की तारीकी तक पूरी पूरी रात अपने शहरों में, गलियों के नुक्कड़ों पर, ऑफिसों में, स्कूलों के बाहर, घरों के बाहर अपने दोस्तों अहबाब के साथ
पूरी पूरी रात को गुजारने का हुनर जानते हैं, वो जानते हैं कि बीड़ी सिगरेट कहाँ पी जाए, वो जानते हैं कि नशा आवर चीजों का इस्तेमाल कहाँ किया जाए, वो जानते हैं कि ख्वातीन पर गलत नजरें कैसी डाली जाएं, वो जानते हैं कि लोगों के साथ छेड़छाड़ कैसे हो। लेकिन अगर उनको नहीं पता है तो ये नहीं पता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन रात के आखिरी पहर में आसमान दुनिया पर नाजिल होकर के ये फरमाता है कि कोई इस्तगफार करने वाला है तो उठ करके मुझसे मांगे, तो वो इस्तगफार करे, किसी को किसी चीज की जरूरत है तो मुझसे सवाल करे, मैं नवाजने के लिए तैयार हूँ। हमारी नई नस्लों को इन नज़ाकतों का कोई इल्म नहीं। रात की देर देर तक के औकात में जागने वाले नई नस्ल के बच्चे, सलाते फजर में आराम से चादरें तान करके सोने वाले नई नस्ल के बच्चे कैसे निबर्द आजमा होंगे, जिनको न सलाते जनाजा के अहकाम से वाकिफियत है, न पंज वक्ता नमाजों से वाकिफ हैं, न कुरान मजीद की तिलावत से वाकिफ हैं, न ये जानते हैं कि पाकी नापाकी के अहकाम क्या हैं। और उसके बाद हमारे माशरे में चंद ऐसे अनासर उठते हैं जो उनके जज्बात का नाजायज फायदा उठा करके उनको भड़काते हैं, जिहाद पर उभारते हैं, न जाने कौन कौन सी शिद्दतें सिखाते हैं, जिसको तहारत के मसाइल ना पता हो, जो नमाज से वाकिफ ना हो। आज के माशरे का मुकम्मल खुलासा ये है कि तहारत हासिल करना हासिल मालूम नहीं है, लेकिन जज्बातियत में किसी पर हमला करना हो, जज्बातियत में कोई बयान देना हो, जज्बातियत में टीवी स्क्रीन या किसी न्यूज चैनल का हिस्सा बनना हो, तो हमारे नौजवान उसमें सबसे आगे नजर आते हैं। माफ फरमाएंगे, ये जज्बातियत का मसला नहीं है, माफ फरमाएंगे, ये ऐसी पॉलिसी नहीं है कि जिसको जैसे चाहे छोड़ दिया जाए, बल्कि हर चीज के लिए, हर मैदान के लिए अशखास होने चाहिए, हमारे बच्चों की इस्लामी तरबियत होनी चाहिए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, उस आग से अपने बच्चों को और अपने आप को डराओ जिस आग का ईंधन पत्थर और इंसान होंगे। आज इस्लामी तरबियत की कमजोरी का नतीजा है कि हमारे बच्चे न तौहीद से वाकिफ हैं, न शिरकियात से वाकिफ हैं। हमारे बच्चों की इस्लामी तरबियत का तकाजा है कि उनको तौहीद की तालीम से वाकिफ कराया जाए, उनको बताया जाए कि तौहीद रुबूबियत का मफहूम क्या है, उनको बताया जाए कि तौहीद उलूहियत का मफहूम क्या है, उनको बताया जाए कि तौहीद अस्मा व सिफात की हकीकत क्या है, उनको बताया जाए कि अगर कब्रिस्तान जाते हैं तो वहाँ पर कौन सी चीज़ें हलाल हैं, कौन सी चीज़ें हराम हैं, वहाँ जाने के आदाब क्या हैं, दुआएं क्या हैं, किस अंदाज से कब्र के सामने खड़ा हुआ जाता है, कैसे मिट्टी दी जाती है, कैसे इबरत हासिल की जाती है। नई नस्ल के बच्चों को तौहीद की तालीमात से मुकम्मल तौर से वाकिफ कराना हमारे बड़ों की, हमारी जमातों की, हमारे बुजुर्गों की, हमारे माँ बाप की, हमारे भाइयों की, हमारे घर के बड़ों की जिम्मेदारी है कि वो इस अंदाज से बच्चों की तरबियत करें कि वो तौहीद को समझ सकें, और तौहीद के साथ साथ शिर्क की आलाइशों से, शिर्क रुबूबियत की आलाइशों से, शिर्क अकबर की आलाइशों से, शिर्क असगर की आलाइशों से, शिर्क उलूहियत, शिर्क अस्मा व सिफात और शिर्क की तमाम किस्मों से अपने आप को महफूज रख सकें। ये शिर्क हमारी ज़िंदगी में जिस अंदाज से घुसता चला जा रहा है, हम कितना भी दावा कर लें कि हम महले तौहीद में से हैं, हम कितना भी दावा कर लें कि हमारा ताल्लुक जमात अहले हदीस और कुरान और सुन्नत की हामिल जमात से है, लेकिन नई नस्लों में न इस बात का शुऊर है और न वो इस बात से वाकिफ हैं कि वो कुरान और सुन्नत के तकाज़ों को समझ सकें, तौहीद के तकाज़ों को समझ सकें, शिरकियात से बच सकें, इत्तबाए रसूल के तकाज़ों को समझ सकें। आज तकलीद शख्सी ने और तकलीद शख्सी के मुख्तलिफ अनासिर ने हमारे माशरे को दीमक के तरीके से चाट करके ख़त्म कर दिया। हमारे सामने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा,
आपकी तालीमात, आपके अहकामात मौजूद हैं, उसके बावजूद हम उलमा और अइम्मा के पीछे दौड़ करके अपनी इस्लामी ज़िंदगी को तबाह करते हैं। तो तरबियत का पहला पहलू ये है कि हम नई नस्लों की तौहीद की बुनियादों पर तरबियत करें। दूसरा पहलू ये है कि उनकी तरबियत में इत्तबाए रसूल के तमाम अनासिर का मुकम्मल पासो लिहाज रखा जाए, उनको बताया जाए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर किसी बात का हुक्म दे दिया, किसी चीज़ से रोक दिया तो उसको अपना लेना, या रोकी गई बातों से रुक जाना, या जिन चीज़ों का जो तरीका बता दिया है उसके मुताबिक ज़िंदगी को ढालना, ये हमारी जिम्मेदारी है। इसमें किसी की शिरकत उसी तरीके से नाकाबिल कबूल और नाकाबिल बर्दाश्त है जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत में, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद में किसी की शिरकत नामुमकिन है, वैसे ही तौहीद इत्तबा में किसी की शिरकत नामुमकिन हो सकती, नामुमकिन है और उसको बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। आज की नई नस्लों को ये बताने की ज़रूरत है कि वो अपने हाथों से उस शैतान को फेंकें जो शैतान ने हमारे ख़ानदानों को, हमारे घरानों को, हमारी नई नस्लों को तबाह बर्बाद कर रखा है। इनको तालीम व तरबियत और इस्लामी तालीमात के मुताबिक ढाला जाए, इनको दुनियावी तालीम के बेहतर से बेहतर मौके फराहम किए जाएं, लेकिन साथ में ये एक जानिब डॉक्टर बन जाएं, एक जानिब इंजीनियर बन जाएं, एक जानिब चांद और सुरैया पर चले जाएं, लेकिन दूसरी जानिब इनको पता हो कि दिन भर में 5 मरतबा नमाजें पढ़ी जाती हैं, दूसरी जानिब इनको इल्म हो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा किसी के आगे ये पेशानी नहीं झुक सकती, इनको इस बात का पुख्ता इल्म हो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा किसी के लिए न रुकू किया जा सकता है, न किसी से दुआएं की जा सकती हैं, इनको इस बात का इल्म हो कि कब्रें एक बालिश से ज़्यादा ऊंची नहीं हो सकती, इनको इस बात से वाकिफियत हो कि कब्रों को पक्का बनाना हराम है, ये जानते हों कि कब्रों पर फूल चढ़ाना, चादर चढ़ाना हराम है, ये जानते हों कि कब्रस्तानों में और कब्रों पर बैठना और वहाँ बैठ करके कुरान मजीद की तिलावत करना ये भी हराम है, इनको वाकिफियत होनी चाहिए कि कब्रों के ऊपर तामीर करना, कब्रों के तकद्दस को सामने रखते हुए नाजायज़ चीज़ों को इख्तियार करना, ये सारी की सारी चीज़ें हमारी जिम्मेदारी हैं कि नई नस्लों को बताया जाए, वाकिफ कराया जाए, इनको दुनियावी उलूम के साथ साथ दीन की बुनियादों पर पुख्तगी के साथ ढाला जाए, इस्लामी तरबियत दे करके इनको सच्चा मुसलमान बनाया जाए, ये दुनिया में तरक्की करते करते दुनिया के किसी भी कोने में निकल जाएं, कितनी बड़ी से बड़ी कंपनी के मालिक बन जाएं, पैसा कमा लें, मिलियनर बिलियनर बन जाएं, लेकिन इनको जब अजान की आवाज़ आए तो ये एहसास जाग चुका हो कि उसी रब ने मुझको ये नेमतें दी हैं, उसी ने इस माल और दौलत से नवाजा है, लिहाजा उसकी शुक्रगुजारी में कोई कमी नहीं आनी चाहिए। इस बुनियादों पर हमें तरबियत देनी होगी, हमको देखना होगा कि किस अंदाज से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको इन चीज़ों पर उभारा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, यूशिकुल उमम अन तदाअ अलैकुम कमा तदाअ अल अकलतु इला कसअतिहा, कि अन करीब दुनिया की सारी ताकतें, सारी कौमें, दुनिया में बसने वाली सारी ताकतें, सारे ममालिक, सारी तंजीमें, सारी हुकूमतें और जितनी इंटेलिजेंस की कंपनियां हैं वो सब के सब तुम्हारे ऊपर टूट पड़ेंगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 बरस पहले इस बात की पेशिनगोई फरमाई, फरमाया कि तुम्हारे ऊपर सारी की सारी अक्वाम और सारी की सारी ताकतें टूट पड़ेंगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान झूठा नहीं हो सकता। फरमाया यूशिकुल उमम अन तदा अलैकुम कमा तदा अल अकलतु इला कसअतिहा, जैसे भूखे लोग खाने के बर्तन पर टूट पड़ते हैं वैसे ही
तुम पर सारी अक्वाम टूट पड़ेंगी। सहाबे किराम ने पूछा, वह मिन किल्लतिन यौम इज़्न या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हमारी तादाद थोड़ी होगी, हम कम तादाद में होंगे, हम कमजोर होंगे? आपने फरमाया कि नहीं, वलाकिन्नकुम गुसाउन का गुसा इस्सैल, तुम्हारी तादाद सैलाब में आने वाले कूड़े करकट से भी ज्यादा होगी। जिधर निगाहें दौड़ाई जाएं तुम ही नजर आओगे। बड़ी बड़ी आबादियां, यही हिंदुस्तान जहां मुसलमान माइनॉरिटी और अकलियत में है, उसके बावजूद इसकी तादाद 25 करोड़ से कम नहीं है। इतनी बड़ी तादाद के बावजूद हमारी मिसाल गुसा उनका गुसा इस्सैल है। हमारी तादाद बड़ी से बड़ी है लेकिन हमारी मिसाल कूड़े करकट से ज्यादा नहीं। हमने कुरान और सुन्नत को छोड़ दिया। बड़ी से बड़ी आबादियों में बड़ी से बड़ी मस्जिदों का मुशाहिदा कर लें, ये वीरान पड़ी रहती हैं। अगर कोई मुसलमान है तो वो ये समझता है कि जुमा की नमाज में हाजिरी दे देना काफ़ी है, जुमा की नमाज में आकर के नमाज अदा कर ली तो इस्लाम बाकी है, वरना हम इस्लाम से खारिज हो जाएंगे। माफ़ फरमाएंगे, इस्लाम कोई इतनी आसान चीज़ नहीं है। हमने नमाजों को तर्क करके अपने आप को इस्लाम से बाहर कर लिया है। हमारी जिम्मेदारी है कि हम जान बूझ करके अगर नमाज को छोड़ते हैं और इस आदत पर मुसलसल कायम हैं तो हमको कलमे तौहीद पढ़ के गुस्ल करके दोबारा से इस्लाम में दाखिल होना पड़ेगा। और अगर तसाहुल और सुस्ती के नतीजे में हम नमाजों से दूरी इख्तियार करते हैं तो ऐसी सूरत में हमको तौबा इस्तिग़फ़ार कम अज़ कम करना होगा, ये हमारी जिम्मेदारी है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी मिसाल सैलाब में आने वाले खशो खाशाह के तरीके से होगी। आप यहाँ से 40-50 किलोमीटर के फासले पर चले जाएं, चिपलून और महाड़ और सोनस वगैरह के इलाके को देख लें, जिस अंदाज से देखते ही देखते आसमान से बरसने वाले पानी ने हमको तबाह बर्बाद किया है, उसका कोई अंदाज़ा नहीं कर सकता। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी मिसाल कूड़े करकट की तरीके से होगी, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे अंदर वहन और कमजोरी डाल देगा। सहाबे इकराम ने पूछा, वमल वहनु या रसूल अल्लाह, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वहन क्या चीज है? तो आपने फरमाया, हुब्बुद्दुनिया व कराहियतुल मौत, दुनिया से बेजा मोहब्बत करना और मौत से बेजा तरीके से डरने लगना। आज कोई भी मुसलमान अपनी गिरेबान में झांक करके सोचे, अगर उसको डर लगता है तो मौत से लगता है। जितना वो मौत से डरता है उतना रब्बे कायनात से भी नहीं डरता। जितना वो मौत से डरता है उतना अल्लाह रब्बुल आलमीन की वईदों से भी नहीं डरता। जितना वो मौत से डरता है उतना वो कुरान और सुन्नत के हकाइक को पढ़ने के बाद अपने दिल में खौफ महसूस नहीं करता। तो ये सूरत हाल है कि हमने दुनिया से लौ लगा ली। दुनिया से लौ लगाने के नतीजे में हमने हरार और हलाम की तमीज़ को छोड़ दिया, कुरान और सुन्नत से दूरी इख्तियार कर ली। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है, कुल हुवल क़ादिरु अला अन यबअथ अलैकुम अज़ाबन मिन फौक़िकुम औ मिन तहति अर्जुलिकुम वयलबिसकुम शियअन वयज़ीक़ बअज़कुम बअस बअज़। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है सूरतुल अनआम के अंदर कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस बात पर कादिर है कि तुम्हारे ऊपर ऊपर की जानिब से अज़ाब नाजिल करे। ऊपर की जानिब से अज़ाब नाजिल करने का मतलब है तूफानी बारिशें भेज दे। ऊपर से अजाब नाजिल करने का मतलब यह है कि आंधी और तूफान ना करके तुमको उड़ा ले जाए। ऊपर से अजाब नाजिल करने का मतलब यह है कि पत्थरों की बारिश हो तुम्हारी खेती बाड़ी और तुम्हारे बहुत सारे फायदे के सामान तबाह बर्बाद हो जाएं। ऊपर से अजाब नाजिल होने का मतलब यह है कि तुम्हारे ऊपर ऐसे हुक्काम और ऐसे वजरा और ऐसी हुकूमतें कायम कर दी जाएं जो तुम्हारे हुकूक का ख्याल न करें और तुम्हारे ऊपर जुल्म जौहर करके तुम्हें तबाह बर्बाद कर दें। औ मिन तहति अर्जुलिकुम, और अल्लाह रब्बुल आलमीन
इस बात पर भी कादिर है कि तुम्हारे कदमों के नीचे से तुमको अजाब में मुब्तला करके तबाहो बर्बाद कर दे, यानी नीचे से जमीन को खिसका दिया जाए, पहाड़ खिसक जाएं, बस्तियां बह जाएं और दब जाएं, लोग दब करके मर जाएं। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस बात पर कादिर है कि नीचे से अजाब निकाल करके तुमको दबोच ले और तबाहो बर्बाद कर दे। इस वजह से तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरते रहो। नीचे से अजाब नाजिल करने का एक मफहूम ये भी है कि जलजले आ जाएं, सोनामी आकर के हमको तबाहो बर्बाद कर जाए, लहरें और पानी का बहाव हमको बहा ले जाए। और नीचे से अजाब आने का एक मफहूम ये भी है कि तुम्हारे मातहती में काम करने वाले अमानतदारी को, ईमानदारी को, हलाल खोरी को छोड़ करके अपनी मर्जी की जिंदगी गुजारने लगे। तुम जब तक डंडा लेकर के खड़े रहो वो सही से चलें, और जैसे ही तुम निगाहों से ओझल हो जाओ वो शरीयत की मुखालफत करके खुद तुम्हारी मातहती में तुम्हारे पैर के नीचे गड्ढे खोदने लगें। ये सारी की सारी सूरतें आज हम अपने माशरे के अंदर देख सकते हैं, इनका मुशाहिदा कर सकते हैं। तो हमारी जिम्मेदारी है कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के बताए हुए तरीक़े पर चलें। वक्त ज़्यादा हो रहा है, वरना मैं तरबियत औलाद पर मज़ीद गुफ्तगू करना चाहता था। तरबियत औलाद एक ऐसा पहलू है जिसमें ज़िंदगी के तमाम मराहिल में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको तफसीली हुक्म दिया। खुतबे निकाह में बार बार तक्वा की तलकीन की गई, मुजामियत और मुबाशरत के वक्त की दुआ में शैतान रजीम से पनाह मांगने का हुक्म दिया गया। मुबाशरत के पहले हजरे अरूसी में और खलवत में जाने के वक्त में मियाँ और बीवी को नफली नमाजें अदा करके अल्लाह रब्बुल आलमीन से कुर्बत इख्तियार करने का हुक्म दिया गया। हमल ठहरने के बाद मुहद्दिसीन कहते हैं कि पेट में पलने वाले बच्चे के लिए माँ को कसरत के साथ दुआ करनी चाहिए। माहवारी की आलाइशों से, नापाकी से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको 9 महीने के लिए नजात दी ताकि वो तिलावत कर सके, नवाफिल की अदायगी कर सके, बच्चे के लिए दुआएं कर सके, और ये बच्चा पेट से ही तरबियत को कबूल करता है। वलादत के बाद के मरहले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुरु औलादकुम बिस्सलात वहुम अबनाउ सबइन वज़रिबूहुम वहुम अबनाउ अशरिन वफर्रिकू बैनल मज़ाजे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अपने बच्चों को 7 साल की उम्र में नमाज पढ़ने का हुक्म दो, मस्जिदों में साथ में लेकर के आया करो, और जब 10 साल के हो जाएं और 3 साल की तरबियत, 3 साल की ट्रेनिंग के बावजूद वो नमाजों से करीब ना हो सकें, मस्जिदों को आबाद ना कर सकें, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुकूक़ को अदा ना कर सकें, तो ऐसी सूरत में उनको मारो और सजाएं दो, ताकि उनके सामने ये वाज़े हो जाए कि ऐसे बच्चे जो अपने पैदा करने वाले के हुकूक़ को अदा नहीं कर सकते वो हमारे ख़ानदानों का हिस्सा नहीं बन सकते, अमन सुकून की ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। ये सारे के सारे मराहिल इस्लामी तरबियत के हैं, जबकि हकीकत ये है कि बच्चे के ऊपर इबादात और नमाजें न 7 साल की उम्र में वाजिब होती हैं, न 10 साल की उम्र में वाजिब होती हैं, लेकिन ये तरबियत का 3 साल कोर्स और उसके बाद 10 साल की उम्र के बाद से लेकर के बुलूगत तक का मरहला, ये मुकम्मल मराहिल सिर्फ इस बात की तरबियत के मराहिल हैं कि बच्चा इस बात को समझ सके कि इस दुनिया में हमारी पैदाइश का मकसद क्या है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वमा खलक्तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि हमने इंसानों को और जिन्नातों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, अपनी तौहीद के तकाजों की तकमील के लिए पैदा किया है। तो इन बच्चों की तरबियत इन तरतीबात पर, इन मराहिल के साथ करना हर बड़े की जिम्मेदारी है। इन बच्चों को बताया जाना चाहिए कि हलाल और हराम के दरमियान क्या फ़र्क है। अगर ये हराम का लुकमा अपने मुंह में डालेंगे तो इनकी इबादतें फासिद हो जाएंगी, इनकी दुआएं कबूल नहीं होंगी। इस वजह से ये हलाल पर इक्तफा करें
और हलाल पर इक्तिफा करने वाले की ज़िंदगी हमेशा बाबरकत होती है। हम देखते हैं हमारे माशरे में शादी ब्याह के रस्म व रिवाज में, एक दूसरे से लेन देन में, तिजारत में, कारोबार में, मामलात में, हर चीज़ में आज ऐसे अफराद गालिब हैं और हर जगह पर छाए हुए हैं जो हलाल व हराम की तमीज़ को खो चुके हैं। नतीजा क्या है? नतीजा ये है कि अस्पतालों में लाशों के सौदे होने लगे। नतीजा ये है कि मरीजों के साथ सौदेबाजियां की जाने लगी। नतीजा ये है कि हम चलते फिरते मैयत में हों, जिंदों की ज़ियारत कर रहे हों, कहीं जा रहे हों, कहीं से आ रहे हों, हर जगह पर अपने मफाद के लिए सोचते हैं। कौम के मफाद के लिए सोचना हमने छोड़ दिया है। ऐसी सूरत में हमारे ऊपर जो ज़वाल आया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो अज़ाब आया है, ये अज़ाब वाक़े होना यकीनी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरी उम्मत के अंदर ज़मीन के धंसने का, चेहरों के तब्दील होने का और आसमान से पत्थरों की बारिश होने का बहुत सारे वाक़ात नमूदार होंगे और ये अज़ाब बार बार नाजिल होगा। सहाबे इकराम ने पूछा ये कब होगा? फरमाया जब गाना बजाने वाले, मौसीकी को इस्तेमाल करने वाले, गाना बजाने वाली लड़कियां आम हो जाएं, शराब पी जाने लगे, बीड़ी सिगरेट के और तंबाकू और खैनी के लोग आदि हो जाएं, नशा आवर चीज़ों को नाम बदल बदल करके इस्तेमाल किया जाने लगे, हलाल और हराम की तमीज़ को छोड़ दिया जाए, तो ऐसी सूरत में जलजले भी आते हैं, ज़मीनें भी धंसती हैं, पत्थरों की बारिश भी होती है और मौसीकी सुनने वालों के चेहरे इंसानों से बदल करके, बेरौनक करके बंदरों जैसे बना दिए जाते हैं, जिसका मुशाहिदा हम आराम के साथ आज की माशरे के अंदर कर सकते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको मौसीकी से, शिर्क व बिदआत से, हर किस्म की खुराफात से, हर किस्म के गुनाहों से, नशा आवर अशिया से, हर किस्म के गुनाहों के कामों से और क़ुरान और सुन्नत की मुखालफत से, आपसी इख्तिलाफ व इंतशार और हर किस्म के इख्तिलाफ व इंतशार से बचने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन जहाँ इस बात पर कादिर है कि पैरों के नीचे से अज़ाब नाजिल करे, आसमान से अज़ाब नाजिल करे, वहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल अनआम में फरमाया वयुज़ीक बअ्दकुम बअ्सा बअ्द, वो इस बात पर भी कादिर है कि तुमको आपस में भिड़ा दे, इख्तिलाफ व इंतशार के नतीजे में तुम एक दूसरे के दुश्मन बन जाओ और एक दूसरे की गर्दनें नापते फिरो, एक दूसरे के खिलाफ साजिशें करो। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की अज़ाब की निशानियां हैं जिनका मुशाहिदा हम अपनी जमात में, अपने माहौल में, अपने महल्ले में, अपने ऑफिसों में, अपनी मस्जिदों में, अपने मदरसों में और अपने माशरे में बखूबी कर सकते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको इन चीज़ों से तौबा करके क़ुरान और सुन्नत की जानिब रुजू करने और क़ुरान और सुन्नत के मुताबिक इस्लामी तरबियत को इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। हम जब तक जिए तब तक इस्लाम पर जिए, जब हमारा खात्मा हो तो ईमान पर हो। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल क़ुरान अल मजीद व नफ़ानी व इयाकुम बिल आयाति व ज़िक्र अल हमीद इन्नहु तआला जवादुन करीमुन मलिकुन بالرؤوف الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة
وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. الله عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون.